हेलो मेरे प्यारे नीतीश जी, आपके लिए शायरी है, जरा ध्यान से सुनिएगा। मैंने इस शायरी को बहुत ही प्यार से लिखी है। तो चलिए नीतीश जी, हम शायरी को स्टार्ट करते हैं। आपकी दीवानगी मुझे पसंद आने लगी है। नीतीश जी, आपकी दीवानगी मुझे पसंद आने लगी है। हर सूरत में आपकी नजर आने लगी है। दीवाने हो गए हैं इस तरह आपके। नीतीश जी, दीवाने हो गए हैं इस तरह आपके। हर सूरत में आपकी नजर आने लगे हैं।